तो व्हाट्सएप पर एम चित्रांग से बैग करके न्यू वीडियो। कई दिनों से मेरा व्लॉग नहीं आया था, 2-3 शॉट डाले हुए थे, अब आज न्यू व्लॉग लेके आ चुका हूँ। यहाँ पे आ चुके हैं हम टिम्बरलैंड महुड़ी और यहाँ से जाएंगे हम सापुतारा। और ये 2 जन आ गए। और ये आधी गैंग आते हुए। हेलो गाइस, आई एम दर्शन पटेल। के पास आते हुए व्हाट अ व्यू, व्हाट अ व्यू। રીડ ધીસ નોટિસ નહાવાની મનાઈ છે। એક સ્નેપ જ मातृभाषा देखने के लिए। चल नीचे जाए, जा जहाँ से नीचे जाए। चल सही जगह, चलो फटाफट आप खड़े आएगा। Sila. गाड़ी बंद होते हुए एमएस पटेल की। चेक पॉइंट पे आ चुके हैं सापुतारा के।
एक नंबर धासू लोकेशन है। चारों तरफ कोहरा ही कोहरा दिख रहा है।